And he said, no, Quetta is not what I think of Quetta. I said, yes, that's totally right. Like he said, what perception people have for Pakistan, their perceptions we have for Quetta and Balochistan also, which is not true. So I guess we have to build up our confidence. We have to really go out and invest within our country also. And in this sector, there is such a big potential that Pakistan doesn't need any foreign tourist. I and you, our daily savings, our life savings, अपने लोगों को एक अच्छा माहौल देने के लिए बहुत खर्च कर रहे हैं लेकिन इन द रॉन्ग प्लेसेस एंड दिस कैन क्रिएट मेनी अदर वेंचर्स मेनी अदर वेन्यूज प्रमोट टूरिज्म इट विल इंक्रीज जॉब्स फॉर पीपल इट विल इंक्रीज अपॉर्चुनिटीज इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज एंड मेनी सर्विसेज हमारे टूरिज्म सर्विसेज सिर्फ एक काम में फंसी हुई है कि हम फोन करते हैं जी इस्लामाबाद का टिकट करवा दें Nothing else. So the whole tourism system of people that we have are only stuck to this, where if you go abroad, they do a lot of things for you. Ticketing is just part of it. They manage your trips, they manage your hotels, they manage your venues, they take you there, and so many other things. So main chahunga ki private sector jab tak isme nahi aayega, ye governments ka kaam nahi hai. Governments ka kaam hai policy banana. गवर्नमेंट्स का काम है सिक्योरिटी देना गवर्नमेंट का काम है मैकेनिज्म्स बनाना और उन मैकेनिज्म्स पे मेजर इंफ्रास्ट्रक्चर्स को डेवलप करना यह है सरकार का काम और सरकार वहां फ्लॉप होती है जब सरकार खुद काम में घुस जाए सो वी बिलीव यस गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान ने शुरू से इनिशिएटिव लिया है द पीपीपी मोड जहां हम प्राइवेट इन्वेस्टर्स के साथ मिलकर चीजों को आगे की तरफ ले जाए दैट्स व्हाट इट्स ऑल नीडेड So my message to Karachi and the people of Karachi, please explore this opportunity, and especially the business community. आप लोगों ने textile में बहुत खर्च कर लिया है and textile is not paying you back. So it's high time to invest somewhere else. The garment industry has already gone in Pakistan. Bangladesh started $3 billion and now it's close to $30 billion. And in garment sector, we have not even reached $3 billion. Yes, textile, we do have a margin, but garment is still low. So there has to be something more. Aapko kahin na kahin aur invest karna padega. And trust me, it's not about Balochistan that I am the chief minister, I'm saying it. Balochistan is the future investment that you can only do in. This is one province which without exaggeration, if you put in $100 billion in 10 years, you can still and you can earn back. This is the only province in Pakistan. So the resource and the potential and the mileage this province can give the business community is very promising. So in order to see a good prospect in business, it's high time for all of you to start thinking about how to invest in Balochistan. और आपकी इन्वेस्टमेंट यकीनी तौर पे आपकी इन्वेस्टमेंट होगी और आप अपने इंटरेस्ट को देख के इन्वेस्ट करेंगे लेकिन आपकी इन्वेस्टमेंट से बलूचिस्तान को भी फायदा मिलेगा बलूचिस्तान में रोजगार को फायदा मिलेगा बलूचिस्तान की इकोनॉमी को फायदा मिलेगा बलूचिस्तान के इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतरी मिलेगी गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान के रेवेन्यूज को बहुत बड़ी फुकत मिलेगी वो आगे बेहतरी की तरफ आगे जा सकता है एंड वी कैन स्लोली इम्प्रूव ऑल दैट विच वी आर डूइंग राइट नाउ So meri aapse request hai and I'm sure we'll be following it up further. We have a lot of people who are with us and which can be done. Kuch suggestions thi which are very good. Sindh ke minister sahab baithe hain, main unse bhi request karunga. I'll request the minister for Punjab, Gilgit-Baltistan and KP also that all the provinces should have these MOUs with each other. Hame provinces ko ek dusre ke saath venture karna chahiye aur ek dusre ke टूरिज्म और आर्कियोलॉजिकल एरियाज को मजीद एक्सप्लोर करने के लिए लोगों को भेजना चाहिए आई रिमेंबर व्हेन आई वाज अ चाइल्ड हमें स्कूल मोहनजोदाड़ो ले जाती थी आजकल आई हार्डली बिलीव के हमारे बच्चों को मोहनजोदाड़ो का नाम भी पता होगा बाकी चीजें हड़प्पा टेक्सिला एंड इंडस्ट्रियलाइजेशन तो बहुत दूर की बातें हैं
So we have to, I'm rightly said, हमें students की interaction करानी चाहिए. It's a very good initiative जिसमें army ने हमें बड़ी support की है कि बलूचिस्तान के university and colleges के बच्चों को हम पाकिस्तान के दूसरे universities और areas में ले जा रहे हैं. And the same should be done from the other people also. पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाके के universities, colleges के students को बलूचिस्तान आना चाहिए. They should explore बलूचिस्तान. तुर्बत कहाँ है, पंजगूर किधर है, ज्यारत किधर है, किला अब्दुल्ला कहाँ है, जोब किधर है. एंड देयर अमेजिंग प्लेसेस इन ऑल दीज प्लेसेस, बोथ आर्कियोलॉजिकल साइट्स. पहली दफा गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान ने तकरीबन मोर देन 150 या 200 साइट्स हैं जिनको हमने आइडेंटिफाई किया है. गवर्नमेंट इनको प्रिजर्व करेगी, गवर्नमेंट इन पर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर रही है. नॉट दैट इंफ्रास्ट्रक्चर जिसमें हम कॉन्क्रीट उसके इर्द गिर्द कर रहे हैं, बट टू प्रिजर्व इट. और इन सब साइट्स के लिए हम ह्यूमन रिसोर्स को भी डेवलप कर रहे हैं कि ऐसे लोग हों जो इनकी ख्यालदारी भी कर सकें. हमारे बहुत सारे ऐसे साइट्स हैं, खोले पड़े हैं, न कोई बाउंड्री वॉल्स हैं, न कोई बॉब वायर्स हैं, न कोई बंदा उधर है, न कोई बताने वाला है. वी रियली डोंट नो हाउ टू क्रिएट ह्यूमन रिसोर्स ऑल्सो. हम तकरीबन पिछले 30-40 साल में सरकारी हवाले से या तो पीएन की नौकरियां बढ़ाते हैं, या चौकीदारों की बढ़ाते हैं, या ड्राइवर्स की बढ़ाते हैं, या क्लर्क्स की बढ़ाते हैं. इस मुल्क में और भी सारे जॉब अपॉर्चुनिटीज हैं जिनको आप बढ़ा सकते हैं, और अपने सरकारी इदारों में बढ़ा सकते हैं. टूर ऑपरेटर्स बढ़ाएं, एनवायरमेंटलिस्ट्स आप बढ़ाएं, लाइफ स्टॉक में आप बढ़ाएं, फॉरेस्ट्री में बढ़ाएं, इंडस्ट्री में लोगों को बढ़ाएं, ताकि ये बच्चे जो यूनिवर्सिटियों और कॉलेजेस से पढ़ के आ रहे हैं विद न्यू सब्जेक्ट्स, बिकॉज इट्स नो मोर जनरल सब्जेक्ट्स, नाउ थिंग्स आर मोर स्पेसिफिक. और स्पेशलाइजेशन के लिए आपको फिर स्पेशलाइज लोगों की जरूरत पड़ती है. एंड दैट्स व्हाट वी आर डूइंग. हम इन जगहों पे कोशिश करें कि नए यूथ को नए जॉब्स के साथ इंट्रोड्यूस करें. एक तो उनकी जॉब क्रिएशन भी बढ़ेगी, एंड सेकेंडली दोस प्लेसेस दोस थिंग्स विल बी राइटली मेंटेन्ड आल्सो. कराची में होने वाले बलूचिस्तान टूरिज्म सेमिनार से वज़ीर-ए-आला बलूचिस्तान जाम कमाल खान खिताब कर रहे हैं. उनका ये कहना है कि बलूचिस्तान कुदरती हुसन से मालामाल है. बलूचिस्तान के कुदरती मनाजिर की वीडियोस जारी करने वाले के शुक्रगुजार हैं. उनका ये कहना है कि सेमिनार से लोगों को बलूचिस्तान के बारे में जानने का मौका मिलेगा, सियाहत के शोबे को तरक्की देकर मुलाजमत